पाकिस्तान से लाया हूँ पाकिस्तान की शान। ये एयर ब्लू आ रहा है लाहौर से। आप लोग कितने खुश नसीब हैं, मैं आप लोगों को कितने लैंडिंग अच्छे अच्छे जहाज़ों की दिखाता हूँ। ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं, लाहौर से दुबई लैंडिंग के लिए एयर ब्लू आ गया है, बिल्कुल लैंडिंग के करीब।